वेरी गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सचिन कुशवाहा आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन स्टैनम मेटालिकम के बारे में। स्टैनम मेटालिकम यानी टिन। दोस्तों, एल्केमी में जो है स्टैनम मेटालिकम को ज्यूपिटर से कंपेयर किया जाता है, बिकॉज ज्यूपिटर जो सिंबल है वो पावर का, स्ट्रेंथ का सिंबल है, और स्टैनम मेटालिकम का हमारी बॉडी में रोल भी ये है, टिन का ये रोल है कि वो बॉडी को पावर और ताकत प्रदान करे। होम्योपैथी मेडिसिन के सिम्टम्स की अगर बात करें तो पेशेंट में हमें ये देखने को मिलेगा कि पेशेंट बहुत ज़्यादा कमज़ोर कमज़ोरी देखने को मिलेगी, और इतना ज़्यादा कमज़ोरी पेशेंट में हमें देखने को मिलेगी कि वो अगर कपड़े भी पहन रहा है तो कपड़े पहनते पहनते भी उसे जो है रेस्ट यानी थकान लगेगी, वो बार बार बैठेगा। तो ऐसी कोई भी डिसीज़ जिसमें इतनी ज़्यादा थकान अगर देखने को मिल रही है पेशेंट में, तो वहाँ पे स्टैनम मेटालिकम यूज़फुल हो सकती है। इसके अलावा यहाँ हमें ट्यूबरकुलर डायथेसिस देखने को मिलेगा। ट्यूबरकुलर डायथेसिस को अगर आपको समझना है तो स्टैनम मेटालिकम के सिम्टम आप जो है पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है सिर दर्द यानी हेडेक की शिकायत देखने को मिलेगी, जो सूरज उगने के ही साथ धीरे धीरे बढ़ेगा और आफ्टरनून में बहुत तेज़ हो जाएगा, और धीरे धीरे जैसे सूरज डूबेगा उसके साथ ही सिर दर्द चला जाता है। इसके अलावा जो सिर दर्द है वो न्यूरैल्जिक रहेगा, राइट आई में शिफ्ट भी होगा। ऐसा सिम्टम हमें साइलिसिया होम्योपैथिक मेडिसिन में भी देखने को मिलता है। तो देख रहे हैं किस प्रकार से मेडिसिन एक दूसरे से जो है सिमिलर होती हैं, और अगर हमें मेडिसिन जो है प्रिस्क्राइब करना है तो हमें मटेरिया मेडिका का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा जो है खांसी, कफ़ की शिकायत देखने को मिलेगी, म्यूकोपुरुलेंट कफ़ देखने को मिलेगा, और जैसा कि मैंने बताया ट्यूबरकुलर डायथेसिस है, तो ट्यूबरकुलोसिस की कंडीशंस में भी स्टैनम मेटालिकम यूज़फुल साबित हो सकती है अगर सिम्टम सिमिलैरिटी हमें देखने को मिले। इसके अलावा दूसरे सिम्टम्स की बात करें तो पेशेंट को फूड की स्मेल से ही जो है नौजिया और वॉमिटिंग देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे जो है ल्यूकोरिया की समस्या भी देखने को मिलेगी, येलोइश ल्यूकोरिया देखने को मिलेगा पेशेंट में। तो दोस्तों, आज हमने डिस्कस किया होम्योपैथिक मेडिसिन स्टैनम मेटालिकम के बारे में कि किस प्रकार से जो है एक्सेसिव वीकनेस होती है, और ये जो वीकनेस है ये अगर उसे आप कहीं जो है ऊंचाई में चढ़ने के लिए बोलेंगे तो वो चढ़ जाएगा, बट अगर आप सीढ़ी से उतरने के लिए बोल रहे हैं, डाउनवर्ड मोशन करने के लिए बोल रहे हैं, तो उसे दिक्कत होगी, जैसा कि बोरेक्स में इस प्रकार का सिम्टम भी इसमें देखने को हमें मिलेगा। दोस्तों, हमने डिस्कस की स्टैनम मेटालिकम किस प्रकार से एक्सेसिव वीकनेस देखने को मिलती है, रिस्पायरेटरी सिस्टम में कितना बढ़िया जो है उससे रिलेटेड प्रॉब्लम में असर करती है, म्यूकोपुरुलेंट कफ देखने को मिलता है, और फूड की स्मेल से जो है नौजिया वॉमिटिंग देखने को मिलती है। इस मेडिसिन में ल्यूकोरिया जो होता है येलोइश होता है, और ट्यूबरकुलर डायथेसिस को कवर करने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन है, बहुत ही यूज़फुल होम्योपैथिक मेडिसिन है, और हर होम्योपैथिक फिजिशियन को जो है इसको जो है पढ़ना चाहिए। और बात एक, ये मटेरिया मेडिका प्योरा और क्रोनिक डिसीजेस जो मास्टर हनीमन की बुक है, यानी इसका मतलब ये है
कि मास्टर हनीमन ने इसे प्रूव किया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी प्रकार का कंटेंट आपके लिए लाता रहता हूँ। और आपका किसी प्रकार का भी सवाल हो ज़रूर जो है कमेंट करें। आप किसी भी सब्जेक्ट पे वीडियो चाहते हैं आप ज़रूर कमेंट करें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।